हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मलिक इलेक्ट्रिकल में। दोस्तों, आज हम एक नई वीडियो के साथ पेश हुए हैं जिसमें हम वॉशिंग मशीन की सर्विस के बारे में आपको बताएंगे कैसे करते हैं। सबसे पहले हम ये पीछे का बॉक्स खोलते हैं, उसके बाद हम कॉक को खोलते हैं। ये देखिए, इसके अंदर बहुत ज़्यादा गंदगी भरी हुई है, इसकी पाइप में भी काफ़ी गंदगी हो गई है। ये देखिए, काफ़ी गंदगी है इसमें। इसके बाद हम सबसे पहले इसका पल्सेटर खोलेंगे। पल्सेटर का खोलने का तरीका ये होता है, इस तरीके से हम पेचकस के ज़रिए इसके पल्सेटर को बाहर निकालेंगे। ये देखिए इसके अंदर कितनी गंदगी है। ये देखिए कितनी सारी गंदगी इसमें इकट्ठी हो गई है। ये हम पाइप के साथ इसको सफाई करेंगे इस तरीके से। सारे कार्बन को इसके साफ़ कर देंगे हम, जितना छूट सकता है उतना छुटा लेंगे। देखिए कितने धागे वगैरह ये सब चले जाते हैं उसमें। इस तरीके से अच्छे से साफ़ कर लीजिए, इसके अंदर जितनी गंदगी है सब साफ़ हो जाए। उसके बाद हम पाइप, ये देखिए मैंने यहाँ से पाइप डाल करके इसके असेंबली को भी साफ़ कर दिया है। इसके अंदर काफ़ी गंदगी भर गई है, ये कितनी सारी गंदगी बाहर आ रही है। कॉक को हम अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए, अब इसको हम इसी तरीके से फिट कर देंगे। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करते रहें। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए, अब हम पल्सेटर के साथ ये देखिए, अब हम पल्सेटर को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। इसको साफ़ करना ज़रूरी होता है। देखिए हमारा पल्सेटर साफ़ हो रहा है। नहीं, हमने इसको फिट कर दिया है। पल्सेटर को अच्छी तरीके से फिट करना होता है। इसके बोल्ट को अच्छी तरीके से टाइट कर दें। ये देखिए हमारा पल्सेटर लग गया। अब इसमें हम पानी डाल करके चेक करेंगे कि हमारी लीकेज वगैरह तो कुछ नहीं है। ये देखिए हमारा पाइप